बहुत समय पहले, जब शहरों की आवाजें धरती को परेशान नहीं करती थीं, एक हरा भरा उपवन था। वो उपवन किसी नक्शे में दर्ज नहीं था, पर प्रकृति के दिल में बसता था। वहां की मिट्टी में जादू था और हवा में अपनापन। उस उपवन में हर रंग के फूल खिलते थे। लाल गुलाब, जो प्रेम की कहानियां कहते थे। पीले गेंदे, जो सादगी और उत्सव का प्रतीक थे। नीले नीलकमल, जो शांति की तरह शांत रहते थे। सफेद चमेली, जिसकी खुशबू रात तक साथ रहती थी। और बैंगनी रंग के छोटे छोटे फूल, जो सुबह की ओस में मोतियों जैसे चमकते थे। उसी उपवन में रहता था एक भव्य मोर, जिसका नाम था नीलमय। नीलमय के पंख केवल सुंदर ही नहीं थे, वे भावनाओं से भरे थे। नीले और हरे रंग की परतों में सुनहरी रेखाएं थीं, जैसे किसी कलाकार ने धैर्य से उन्हें उकेरा हो। जब वो चलता तो घास झुककर रास्ता बना देती और फूल अपनी पंखुड़ियां फैलाकर उसका स्वागत करते। नीलमय रोज सुबह सूरज उगने से पहले जाग जाता। ओस की बूंदें उसके पंखों पर मोतियों की तरह चमकतीं। वो धीरे धीरे पूरे उपवन का चक्कर लगाता, हर फूल को देखता, हर पौधे को महसूस करता। गुलाब उससे कहते, नीलमय, हम सुंदर हैं, पर हमारी सुंदरता कांटों से सीखी हुई है। नीलमय मुस्कुराकर उत्तर देता, कांटे तुम्हें कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाते हैं। गेंदा बोलता, हम ज्यादा चमकदार नहीं, पर हर त्योहार की शान है। नीलमय झुककर कहता, सादगी ही सच्ची शोभा है। उपवन में एक छोटा तालाब भी था, उसमें कमल खिलते थे। नीलमय अक्सर वहां बैठकर आकाश का प्रतिबिंब देखता। उसे लगता जैसे ऊपर का आसमान और नीचे का पानी एक दूसरे से बातें कर रहे हों। एक दिन उपवन में अजीब सी चुप्पी छा गई। हवा थमी हुई थी। फूलों ने महसूस किया कि कुछ बदलने वाला है। आकाश धीरे धीरे काले बादलों से भर गया। तेज हवा चली, पत्तियां कांपने लगीं, नन्हे फूल डरकर झुक गए। फूलों ने नीलमय को बुलाया। नीलमय तालाब के किनारे आया। उसने आकाश की ओर देखा और अपने पंख फैलाए। जैसे ही पहली बूंद धरती पर गिरी, वह नृत्य करने लगा। उसका नृत्य सिर्फ खुशी का नहीं था, बल्कि प्रकृति के प्रति आभार था। हर कदम के साथ डर मिटता गया। बारिश की बूंदें उसके पंखों से टकराकर इंद्रधनुषी चमक बिखेरने लगीं। फूलों ने राहत की सांस ली। चमेली बोली, जब तू नाचता है तो हमें भरोसा मिलता है। बारिश के बाद उपवन और भी सुंदर हो गया। मिट्टी की खुशबू फैल गई, फूल और खिल उठे, रंग गहरे हो गए, जैसे धरती ने नया वस्त्र पहन लिया हो। समय बीतता गया, ऋतुएं बदलती रहीं। गर्मी आई, सर्दी आई, पतझड़ भी आया। कुछ फूल मुरझा गए, नए फूल खिले। नीलमय सबके साथ रहा। जब कोई फूल मुरझाता, नीलमय उसके पास बैठ जाता। वो जानता था, हर अंत किसी नए आरंभ की तैयारी होता है। एक दिन उपवन में बाहर की दुनिया से आए कुछ लोग पहुंचे। वो सुंदरता देखकर ठिठक गए, पर नीलमय की आंखों में चिंता थी। वो जानता था, सुंदरता को बचाना भी उतना ही जरूरी है जितना उसे निहारना। उसने अपने पंख फैलाए और उपवन की सीमा पर खड़ा हो गया। लोग रुक गए। उन्हें ऐसा लगा जैसे उपवन स्वयं कह रहा हो, मुझे समझो, सिर्फ देखो मत। लोग चुपचाप लौट गए। शाम ढलने लगी, सूरज की रालिमा फूलों पर उतर आई। नीलमय तालाब के पास बैठा और पानी में अपने प्रतिबिंब को देखता रहा। वो बोला, जब रंग एक दूसरे का सम्मान करते हैं, तभी दुनिया सुंदर बनती है। और तभी से वो उपवन सिर्फ फूलों और मोर का नहीं रहा, वो बन गया संतुलन, प्रेम और प्रकृति की आत्मा का प्रतीक। कहते हैं, आज भी अगर आप किसी शांत बगीचे में मोर को नाचते देखें, तो समझ लेना, वहां रंगों की भाषा अभी जिंदा है। बहुत समय पहले एक शांत सी धरती पर पहाड़ियों और नरम हवा के बीच एक अद्भुत उपवन था। उस उपवन को लोग रंगों का बगीचा कहते थे। वहां हर मौसम में फूल खिलते थे। लाल गुलाब, पीले गेंदे, नीले नीलकमल, सफ़ेद चमेली और बैंगनी रंग के छोटे छोटे फूल, जो सुबह की ओस में मोतियों जैसे चमकते थे। उसी बगीचे में रहता था एक सुंदर मोर, जिसका नाम था नील। नील के पंख गहरे नीले और हरे रंग के थे, जिनमें सुनहरी चमक झलकती थी। जब वो अपने पंख फैलाता तो लगता जैसे इंद्रधनुष धरती पर उतर आया हो। उसकी आंखों में शांति थी और चाल में सौम्यता। वो सिर्फ एक मोर नहीं था, बल्कि उस बगीचे का रक्षक और मित्र था। हर सुबह
सूरज की पहली किरण जैसे ही फूलों पर पड़ती, नील बगीचे की सैर पर निकल पड़ता। वो धीरे धीरे चलता ताकि किसी फूल को ठेस न पहुंचे। वो जानता था कि हर फूल की अपनी खुशबू, अपनी पीड़ा और अपनी खुशी होती है। गुलाब उससे कहते, नील, हमें अपनी सुंदरता पर गर्व है, पर कांटों के बिना हम अधूरे हैं। गेंदा मुस्कुराकर कहता, हम सादे हैं, पर हर त्योहार की शान है। नील सबकी बातें सुनता और मन ही मन मुस्कुराता। उसे लगता था कि रंगों का ये संसार सिर्फ देखने के लिए नहीं, बल्कि महसूस करने के लिए है। एक दिन आकाश पर घने बादल छा गए, तेज हवा चलने लगी, फूल डर गए, पंखुड़ियां कांपने लगीं, तितलियां कहीं छिप गईं, बगीचा उदास हो गया। तभी नील आगे बढ़ा। उसने अपने पंख फैलाए और बारिश की पहली बूंद गिरते ही वो नृत्य करने लगा। उसका नृत्य सिर्फ खुशी का नहीं था, बल्कि साहस और आशा का संदेश था। उसके पंखों से टकराकर बारिश की बूंदें चमकने लगीं। फूलों ने राहत की सांस ली। कमल ने कहा, जब तू नाचता है तो डर भाग जाता है। बारिश के बाद बगीचा और भी सुंदर हो गया, रंग गहरे हो गए, खुशबू और भी मीठी हो गई। नील तालाब के किनारे खड़ा होकर अपने प्रतिबिंब को देखता रहा और मन ही मन बोला, सुंदरता तब पूरी होती है जब हम एक दूसरे की रक्षा करें। समय बीतता गया, ऋतुएं बदलती रहीं, पर नील और फूलों का रिश्ता वैसा ही रहा। जब कोई नया फूल खिलता, नील सबसे पहले उसे देखने आता। जब कोई मुरझाने लगता, वो उसके पास शांत होकर बैठ जाता। बगीचा सिर्फ रंगों का नहीं रहा, वो बन गया प्रेम, धैर्य और सामंजस्य का उपवन। और आज भी कहते हैं कि अगर सुबह की शांति में आप किसी बगीचे में मोर को नाचते देखें, तो समझ लेना, फूलों से बात करने वाला कोई दिल वहाँ अब भी जीवित है।